कि क्या तुम दोनों जब देखो कपड़े बदलते हो, कितनी बार कपड़े बदलोगे? अरे मम्मी, जब हमारे पास इतने सारे कपड़े हैं तो हम बदलेंगे, पहनने दो ना। सही बात है। और क्या, तू तो खुश नसीब है, तुझे ऐसा पति मिला है जो सिर्फ कपड़े बदलता है, बीवी नहीं। तो तुम भी तो बहुत खुश नसीब हो, क्योंकि तुम्हारी बीवी भी सिर्फ कपड़े धोती है, तुम्हें नहीं धोती।